पूरे ब्राह्मण समाज से कहना चाहता हूं, क्षत्रिय समाज से कहना चाहता हूं और सर्व समाज से कहना चाहता हूं, अपनी कमी को ढूंढो और उसे दूर करो और रोज यही गीत गाओ, हम कौन थे क्या हो गए और क्या होंगे अभी, गाओ कस के। चिंता मत करो, हम लोग हैं, दबदबा था, दबदबा है और दबदबा रहेगा।